सिख धर्म के पाशवे गुरू सहीदो के सरताज श्री गुरू अर्जून देव जी का शहीदी पर्वस समाश के द्वरा पूर्ण शद्धा भाव के साथ मनाये गया श्री गुरु सिंग सभा के प्रधान प्रतिनिधी अमर्जित सीहभाटिया लंगर कमीटी के प्रधान सरदार जस्वीर सीहभाटिया ने बताया कि इस अउसर पर किर्टन दर्बार सजाए गए जिसमें पंजाब के मोगा से आये भाई राजदिप सीह जी, सभा के हजूरी जथे ग्यानी पवन सीह जी एवं इस्त्री ससंग जथे द्वारा गायन किये गए गुर्बानी शब्द सूरज किरण मिले जल का जल हुआ राम, अर्दासे से हाल में उपस्तित, संगत भाव विभोर हो उठी, किर्टन दर्बार की समापती के पश्राद गुरू के अटुट लंगर का आयजन हुआ, जिसकी सेवा सरदार नरेंदर सीह चावला परिवार द्व किये जा रहे थे, जिसका भी आज समापन हुआ, विरो रिपोर्ट खरगौन सुनें तर्वक्ति, सत गुर्वे गयाता, शर्दा गुर्ये, सत गुर्वे हुआ हैरो डुर्ड़ में पुर्षा च अचावला मुर्वे इना खरगू है बoning का लिओऊ हैं जिसकी साथनी तजस्तोर प्度ाद किया का रहा है, जिसका वाद हुआँ सorial झायार माद कर्गू है गुरू अर्जन देवजी का आज शेहिदी दिवस है जो हमारे सिख्कों के पांचो गुरू होते थे जुनकि शाहदात को जितना नमन कैया उतना कम है उनी की शाहदात को समर्पित आज गुरू पर उपर विश्व मनाया जा रहा है कोशी के तहट आए यहां पर भी खांचा की फोश के सेवादारों के दौरा शबिल साब के सेवा आम नादरी रागिलों के लिए की जारे है और किस तरह कारेक्रम आजीद के जाएंगे शिरु गुदारा साब में अभी समाप्ति हुई है पार्सा वगरा की और किर्तन की इसके पश्चाद यहां पर खांचा के फोश के दौरा अपने सेवादारों साथ मिलके सेवा की जारे है परिंदा सिन चावला सेवादा खांचा की फोश्च गुरु शिन सवामा किस तरह कारेक्रम का अर्जुन क्या गया है आज संपूर्न सिप समाच गुरु अर्जुन द्योजी का शाहिदी परव मना रहा है गुरु अर्जुन द्योजी को 1606 इस्वी में जागिर वाश्चा ने लाहोर में गरम तवे पर बिखा कर उनके उपर गरम रेग डाल कर धर्म की रक्षा के लिए उन्होंने शहादत दी तो उनको गरम तवे पर बिखाया गया उनके उपर गरम रेग डाली गए असेनिय कष्ट सेते वे उन्होंने धर्म की रक्षा के लिए अपने आपको शहीद कर दिया इस तरह वो शहीदों के सर्ताज कहलाए जाते है आज संपून सिख समाज उन्हें नमन करते हुए उनका शहीदी परो मना रहा है उनके शहीदी परो के लक्ष में गुर्द्वारा न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुले